من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، مالك يوم الدين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما على بقية الله العظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة الباقية الأبدية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين، من يوم ظلمهم وعداوتهم وغزبهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. صلوات پڑھنے ملک محمد وآل محمد. مومنین اکرام، بار باب اعضا، معرفت امام و امامت کے عنوان سے جن سلسلہ مباحث و مجالس اعضا کو شروع کیا تھا، آج بلطف پروردگار عالم اس کی پانچویں اور آخری نشست ہے، اور یقیناً آپ کے اذہان میں ہے، آپ کی فکر میں یہ بات موجود ہے، اور اس جانب آپ کو ناظر رہنا چاہیے کہ وہ حق کہ جو امام معصوم علیہ الصلاۃ والسلام کی معرفت کا ہماری گردن پر ہے، وہ ادا نہیں ہو سکا، اور جب تک ہم ان منازل کو نہ سمجھ لیں تو نہ فقط یہ خمسہ مجالس، کئی ایک کتب اس پر لکھی جا چکی ہیں مستند علماء کی، کہ جس میں ان کی تالیفات بھی ہیں روایت معصومین علیہ السلام کی ذیل میں، ان کتب کی طرف مراجعہ کیجئے، علماء دین کی طرف رجوع کیجئے کہ کس طریقے سے میرے اور آپ کے اندر معرفت امام پیدا ہو جائے. آپ سب جانتے ہیں کہ وہ حدیث مبارکہ جس کو بہت زیادہ بیان کیا جاتا ہے، مماتا ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ جاہلیہ، کہ جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل نہ کرے تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہے. جہالت اور ہے، جاہلیت اور ہے. جہالت کہتے ہیں علم کا نہ ہونا، جاہلیت آپ نے قبل از اسلام واقعہ سنے ہوں گے زمانہ جاہلیت میں، یعنی اگر کوئی زمانے کے امام کی معرفت نہ رکھے تو اس کی موت کفر کی موت ہے. اور یہ روایت ایسا نہیں کہ تشیع میں بیان کی گئی ہے، شیعہ اور سنی دونوں مدارک میں اس روایت کو بیان کیا ہے، صحیح السند مانتے ہیں، اس روایت کو تسلیم کرتے ہیں کہ ہر ایک شخص اپنے زمانے کے امام کی معرفت پیدا کرے، معرفت حاصل کرے، اس ملکے کو حاصل کرے، اس تقویٰ کے ذریعے، اس بصیرت کے ذریعے کہ اپنے زمانے کے امام کو پہچان لے کہ زمانے کے امام کی معرفت کیا ہے. میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ خدا کی معرفت ممکن نہیں ہے، خدا کی معرفت ممکن نہیں ہے چاہت معصومین علیہ السلام کی معرفت کے بغیر. اصلاً انسان معرفت الہی کو پا نہیں سکتا. مثلاً کوئی اگر سوال کرے
कि मौलाना आप कह रहे हैं खुदा की मार्फत मुमकिन नहीं है अगर चाहते मासूमीन अलैहिस्सलाम की मार्फत ना हो तो उम्मे मा सबक का क्या होगा? वो उम्मतें जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले गुजर गईं, वो लोग जो गदीर से पहले गुजर गए, तो जनाब मार्फत इलाही फिर इन्हीं के जरिए से थी, सिर्फ एक फर्क के साथ कि ये लुत्फ है परवरदिगार आलम का कि उसने हमें उस दौर में खल्क किया कि जब हम और आप आए में मासूमीन अलैहिस्सलाम की मार्फत हासिल करने के लिए बिल आखिर एक जमीना फराहम कर दिया गया है गदीर का, करबला का वगैरह। लेकिन वो उम्मतें जो पहले गुजरी हैं, तो वो अंबिया, मैंने आपके सामने रिवायत पढ़ी थी कि किसी नबी की नबुवत मुकम्मल नहीं होती हत्ता अकर्रा बेफज़लिहा व मोहब्बतिहा, कि जब तक वो जनाब फातिमा जहरा सलावात व सलामुल्लाह अलैहा, इमाम सादिक की रिवायत है, जब तक वो बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की मोहब्बत का इकरार ना करे और उनकी फजीलत का मोतरिफ ना हो। अब ये फातिमा सलामुल्लाह अलैहा है कौन? बज़तुर रसूल है ना, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फजाइल से बात आगे बढ़ी, तो आज फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा के चंद जुमलात एक मजलिस में और आपके सामने बयान किया था। अब आप देख लीजिए जनाब फातिमा सलामुल्लाह अलैहा है कौन। अच्छा, जो इमाम सादिक कह रहे हैं कि नबुवत मुकम्मल नहीं है, इस मुकम्मल ना होने से क्या मुराद है? इस मुकम्मल ना होने से क्या मुराद है? आया एक हिस्सा बाकी है, आधा हिस्सा बाकी है, तीसरा हिस्सा बाकी है? अगर चार हिस्सों में करार दें तो कितने हिस्से बाकी है? कहा यहां बाकी नहीं है इससे मुराद, यहां नबूवत मुकम्मल नहीं है इससे मुराद यह नहीं है कि मसलन कुछ हिस्सा बाकी बच जाएगा। नबी करार ही उसको दिया गया जो इनकी मोहब्बत का कायल हो और इनकी फजीलत का कायल हो, जो इनकी फजीलत और मोहब्बत का कायल हो। अब यहां पर मैं आपके सामने बयान करूं कि इन चारदह मासूमीन में जनाब जहरा सलामुल्लाह अलैहा की क्या अर्जिश और क्या अहमियत है। एक सलावात पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद। मेरे और आपके ग्यारहवें इमाम हजरत इमाम हसन अस्करी अलैहि सलातु व सलाम इरशाद फरमाते हैं, नहनु हुज्जतुल्लाहि अलैकुम, हम अल्लाह की तरफ से तुम पर हुज्जत हैं। तवज्जो रखिएगा, नहनु हुज्जतुल्लाहि अलैकुम, हम अल्लाह की तरफ से तुम पर हुज्जत हैं। वजद्दतुना फातिमा हुज्जतुल्लाहि अलैना, और हमारी दादी फातिमा जहरा अल्लाह की तरफ से हम पर हुज्जत हैं। हमारी दादी फातिमा जहरा अल्लाह की तरफ से हम पर हुज्जत हैं। अब आपको मकाम सैयदा सलामुल्लाह अलैहा समझ में आया कि क्यों रसूल अल्लाह इनके एहतराम में खड़े होते थे? अगर बेटी के एहतराम में खड़ा होना होता तो हर बाप के लिए मुस्तहब था कि बेटी आए तो खड़े हो जाओ। यहां बेटी का एहतराम नहीं किया जा रहा है, यहां उम्मुल आइम्मा फातिमा जहरा का एहतराम किया जा रहा है। और वो हदीस कुदसी जो पहली मजलिस में आपके सामने बयान की थी, लौला फातिमा लमा खलक्तुकुमा, कि अगर फातिमा ना होती तो अल्लाह आप दोनों को खल्क ना करता। यह है मकाम सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा। बस इनकी मार्फत के जरिए उम्मतों की हिदायत हुई है। आप देख रहे हैं कि अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम के लिए बयान तशय्यों में ज्यादा होती हैं रिवायात। ये बिल्कुल सही जुमला है कि बयान शियों में ज्यादा की जाती हैं, लेकिन बाज मुस्तनद किताबों में उम्मत मुस्लिमा के पास ये रिवायात मौजूद हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की इल्तिजा कबूल हुई तो किसके जरिए? या हमीद बेहक मोहम्मद, या आला बेहक अली, या फातिर बेहक फातिमा, या मोहसिन बेहक हसन, या कदीम अलहसान बेहक हुसैन। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती कोहे जूदी पर करार पाई किसके जरिए? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उस अजीम इम्तिहान में कामयाबी मिली किसके जरिए? ये सारी रिवायात मौजूद है। कोई अगर जानते बूझते बयान ना करे तो ये उसका मसला है, हमारा मसला नहीं है। कोई अगर जानते बूझते इन रिवायात से सरफे नजर करे तो ये उसका अपना मसला है। और इसी मसले को मुझे आपके सामने आज बयान करना है, जिसके लिए मैं कोई होमवर्क करके और नोट तैयार करके लेकर आया हूं, इंशाल्लाह उसको बयान करूंगा आपसे कुछ देर के बाद। तो बस ये अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम कि इनको वो इमामत का रुतबा मिला। और मैं आपसे बार बार कह रहा हूं कि ऐसा नहीं है कि हमारे दिल में अल्लाह ने इनकी मोहब्बत डाल दी थी, बल्कि यहां लफ्जों को बदल दूं कि हमारे दिल में इनकी मोहब्बत है तो हम इनके कसाइद पढ़ते हैं। मैंने आपके सामने बार बार वाजे किया, बाखुदा हम किसी ऐसे के फजाइल नहीं पढ़ते कि जिनके फजाइल के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद ना फरमाया हो।
और इसकी एक बेहतरीन मिसाल मैंने आपको दी थी कि अगर फर्जंदे इमाम ही क्यों ना हो और झूठा इमामत का दावा करे तो हम उसको कज्जाब कहते हैं, हम उसको कज्जाब कहते हैं। और अगर अरब ना हो, रसूल के खानदान से ना हो, रसूल से कोई रिश्तेदारी ना हो, मगर अमल उसका ऐसा हो, तो हम रसूल की जबान में कहते हैं सलमान और मिन्ना अहलुल बैत, कि ये सलमान हमारे अहले बैत में से है। हमारा मिजाजी वो नहीं है, हम बिलावजा किसी से ना अनाद रखते हैं ना हुब रखते हैं, हम तो उससे मोहब्बत रखना चाहते हैं जिससे अल्लाह ने मोहब्बत रखने का हुक्म दिया है, जिससे अल्लाह ने हुक्म दिया है हम उससे मोहब्बत करते हैं, और जिससे अल्लाह ने कहा है कि दूर रहो हम उससे दूर रहते हैं। हमारी बरात, हमारा हुब, हमारा तवल्ला, हमारा तबर्रा सब अल्लाह के अहकामात किताबें हो। अब थोड़ा सा रुक कर मैं आपके सामने उस जुमले को भी वाज़ेह कर दूं, क्योंकि आज आखिरी मजलिस है, कहीं हमारे जवानों के जहन में कुछ सवाल ना रह जाए। मैंने कहा था कि अमल के ज़रिए तवल्ला करने की चीज़ है, कहने की चीज़ नहीं है। तवल्ला करने की चीज़ है, कहने की चीज़ नहीं है। और इसी तरीके से तबर्रा करने की चीज़ है, कहने की चीज़ नहीं है, है कि नहीं है। एक शख्स मेरे और आपके पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम की खिदमत अक्दस में आया, और इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में आकर कहने लगा, मौला आपका खानदान कितना आलीशान है, आपके जद ने कितने कमालात अंजाम दिए, आपके जद की जंग क्या थी, आपके जद की फजाइल क्या थे। ये फजाइल कहता जा रहा है मस्जिद से इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम अपने घर की जानिब जा रहे हैं, ये पीछे इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम के खानदान का और इमाम बाकिर का कसीदा पढ़ता हुआ जा रहा है। इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम का घर आ गया, हालत इमाम की ये थी कि एक कदम घर के अंदर एक कदम घर के बाहर। इमाम से कहा, मौला मैंने आपकी इतनी तारीफ की, आपने पलटकर भी नहीं देखा। इमाम ने पलटकर देखा और मुस्कुराकर कहा, इन फजीलत के मोतरिफ हो? कहा, मौला मोतरिफ हूँ। कहा, फिर हमारी कही हुई बातों पर अमल क्यों नहीं करते, हमारी कही हुई बातों पर अमल क्यों नहीं करते? जब मोतरिफ हो कि हम वाजिबुल इताअ हैं, हमारी मार्फत हमारी इताअत वाजिब है, तो फिर उस पर अमल क्यों नहीं करते? बस अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम हमें अमली एतबार से मैदान में देखना चाहते हैं, अमली एतबार से मैदान में देखना चाहते हैं। जानते हैं जब बीबी के घर पर हमला हुआ था, इल्म है आपके, तो सबसे पहले तलवार पर हाथ किसने रखा था? उसी ने जो एक जंग में अमीरुल मोमिनीन के सामने आ गया। और उस वक्त सलमान ने क्या कहा था कि जैसे ही जुबैर ने अपनी तलवार पर हाथ रखा, सलमान आगे बढ़े और कहा, अली तुमसे बेहतर तलवार चलाना जानते हैं। यह है मार्फत, यह है मार्फत कि आकर बताया कि अली बेहतरीन तलवार चलाना जानते हैं। तुम्हें हक किसने दिया? अली की जुल्फिकार अभी कुंद नहीं हुई, अली के बाजुओं में अभी भी अल्लाह ने ताकत रखी है, और दिखा दिया अली मुर्तजा ने बाद में तीन जंगें लड़कर कि आज भी कितनी शजाअत और ताकत बाकी है। जिसको अल्लाह दिया करता है उसे लिया नहीं करता, और जब इनको दिया करता है तो ये इसको ऐसे हिफ्ज करते हैं कि अल्लाह इजाफा ही करता चला जाता है। एक सलावात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद का। वाइज़ इब्तला इब्राहिम रब्बहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, जब अल्लाह ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से इम्तिहान लिया और वह उसमें कामयाब ठहरे, पाला इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, तो अल्लाह ने कहा मैं आपको लोगों के लिए इमाम करार दे रहा हूं, तो हजरत इब्राहिम ने फरमाइश की, वमिन ज़ुर्रियती, और मेरी ज़ुर्रियत का ला यनालु अहदिस ज़ालिमीन, मेरा ये ओहदा ज़ालिमीन के लिए नहीं है। बस ये बात तो अब तय हो गई ना कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत बुलंद मकाम पर थे, नबूवत के मकाम पर थे, मगर जब ये इम्तिहान दिया फिर इमाम बने, फिर किसके इमाम बने? लोगों के इमाम बने। तो अब जब लोगों का इमाम नबूवत के बाला दर्जे पर हो तो आलमीन के इमाम का क्या कहना होगा, आलमीन के इमाम की क्या शान होगी, उसकी क्या मंजिलत होगी? ये मंजिलत वो है कि खासो आम उनके फजाइल बयान कर रहे हैं, खासो आम फजाइल बयान कर रहे हैं। उम्मुल मोमिनीन आयशा बयान करती हैं कि एक दफा मैंने देखा मेरे बाबा कलाम रसूलुल्लाह से कर रहे थे, चेहरा अली इब्ने अबी तालिब का देख रहे थे, तो कुछ देर मैंने महसूस किया कि मेरे बाबा नजरें हटाते हैं या नहीं हटाते। एक मर्तबा मैंने कता कलामी करते हुए कहा, बाबा आप कलाम अल्लाह के रसूल से कर रहे हैं, चेहरा अली का देख रहे हैं? कलाम हो रहा है अल्लाह के रसूल से, चेहरा देख रहे हैं अली का? तो एक मर्तबा पलट कर कहा कि मैंने अल्लाह के रसूल से सुना है, अन्नज़रु इला वजह अली इबादा, अली के चेहरे की तरफ देखना इबादत है, अली के चेहरे की तरफ
देखना इबादत है, तजस्सुस बा। कहा मैंने और सुना है, अन्नज़रु इला जंबे अली इबादा, कि अली के पहलू को देखना इबादत है। ए परवरदिगारे आलम हम क्या करें, हम अपना अली का चेहरा देख सकते हैं ना अली का पहलू देख सकते हैं। तो परवरदिगार का जवाब होगा, परेशान ना हो, जिक्र अली ये इबादा, अली का जिक्र भी इबादत है। या अली, अली का जिक्र भी इबादत है, अली का जिक्र करना इबादत है। यह है फजाइल अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातो वसलाम। एक दफा हाकिम शाम मक्का आया और आने के बाद इब्ने अब्बास से कहा, उसको आकर किसी ने इत्तला दी कि इब्ने अब्बास तफसीर के बजाय अली इब्ने अबी तालिब की मोहब्बत और अली इब्ने अबी तालिब की विलायत का प्रचार कर रहे हैं। पहले आकर कहा कि वह तफसीर बयान कर रहे हैं। कहा तो क्या हुआ अगर तफसीर बयान कर रहे हैं। इब्ने अब्बास बनी हाशिम से हैं, कुरान की तफसीर बयान कर रहे हैं और मशहूर मुफस्सिर कुरान हैं। इब्ने अब्बास बैनुल फरीकैन एक उनका मकाम माना जाता है, इब्ने अब्बास की एक शान मानी जाती है, खुसूसन बिरादरान अहले तसन्नुन में तो बहुत ज्यादा उनके कसाइद बयान किए जाते हैं। कहा अगर तफसीर बयान कर रहे हैं तो क्या हुआ। कहा यह तफसीर खाली एक बहाना है, उस तफसीर के पसे पर्दा अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की फजीलत को बयान कर रहे हैं। मैंने कहा मेरी मजबूरी है कि मैं बाज़ दफ़ा आइम मासूमिन अलैहिस्सलाम के नाम के साथ हम इतने ज़्यादा हैबिचुअल हो जाते हैं अलैहिस्सलाम व सलावतुल्लाह अलैह लगाने के, कि बाज़ दफ़ा दूसरों का भी नकल कौल जब कर रहे होते हैं हमारी ज़बान साथ नहीं देती कि इनके नाम के साथ एहतराम वाले जुमले ना लगाएं। हम तो ना जाने किस किस के साथ एहतराम वाले जुमले लगा देते हैं कि लोगों का दिल ना दुखे। तो अब यहाँ तो अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम का मामला है, लिहाजा अब यहाँ पर हमें एहतराम, इसलिए हमें एहतराम करना है कि अल्लाह ने हुक्म दिया है, ये हमारे अकीदे का मसाला है। बस अजीज़ा ने मोहतरम कहा कि अली इब्ने अबी तालिब के फजाइल बयान कर रहे हैं। इब्ने अब्बास को बुलवाया गया, हाकिम शाम ने कहा कि इब्ने अब्बास क्या कर रहे हैं आजकल। कहा कुछ नहीं, तफसीर का दर्स दे रहा हूं। कहा मैंने सुना है तफसीर में अली इब्ने अबी तालिब के फजाइल बहुत बयान करते हैं। तो इब्ने अब्बास ने कहा ए अमीर शाम, क्या तूने ये सुना है कि रसूल अल्लाह ने कहा कि जो कुरान की आयात को अपनी जानिब से तफसीर करे अल्लाह रोज़े क़यामत उसका शिकम आग से पुर करेगा। कहा ये मैंने बहुत सारे लोगों से रसूल की हदीस सुनी है। कहा अब मुझे बता ये जो आयात मैंने सीक्वेंस से लिखी हैं, क्योंकि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शान में खुद इब्ने अब्बास का ये कौल है कि 300 से ज़्यादा आयतें तो सिर्फ अली की शान में नाजिल हुई हैं, सिर्फ अली की शान में। बाकी कौन सी हैं, बाकी वो खास फिक की आयात, और जहां पर तस्किरा हुआ है अभी ये सिर्फ वो बातों नहीं जो मखसूस हैं अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साथ। बाकी कौन सी आयत है कि जिसमें दुश्मनान अली का तस्किरा है। अब जब वो बयान होंगी तो फिर अली के फजाइल सामने आएंगे। कहा कि ये मुझे बता कि जब ये आयत नाजिल हुई इन्नमा वलियुकुमुल्लाह तो इसमें मैं क्या तफसीर करूं। कहा मुझे मालूम है कि जब यह आयत नाजिल हुई अली ने अंगूठी दी थी तो इसलिए आयत आई थी, अली ने अंगूठी दी थी इसलिए आयत आई थी, तुम्हें जरूरी है कि यही आयत बयान करो, कोई और आयत बयान कर दो। तो अब एक मरतबा इब्ने अब्बास ने कहा इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़बान कुमुरिस्साहल अलबैत, का इस आयत के दिल में अली की इस्मत की गवाही है, क्या तुम्हारे लिए जरूरी है यही आयत बयान करो, कोई और आयत बयान कर दो। तो कहा कि इन्नमा अंता मुंजिर वलिकुल्ले कौमिन हाद, का इसमें कहा गया है कि हादी अली इब्ने अबी तालिब है, क्या तुम्हारे लिए जरूरी है यही आयत बयान करो, कोई और आयत बयान कर दो। फिर एक मरतबा इब्ने अब्बास ने कहा वो युतअमून ताम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा, क्या मुझे मालूम है ये अली के घर से ताल्लुक रखने वाली आयत है कि जब रोटियां दी थी तो आयत आ गई थी, क्या तुम्हारे लिए लाजिम है यही आयत बयान करो, कोई और आयत बयान करो। तो अब इब्ने अब्बास ने कहा कुल कफा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब, कि अल्लाह ने जब ये कहा कि नबी की नबूवत के लिए एक मैं काफी हूं और एक वो काफी है कि जिसके पास अल किताब का इल्म है, का इस आयत में अली के इल्म को बयान किया गया है, क्या तुम्हारे लिए जरूरी है ये आयत बयान करो, इसके अलावा कोई और आयत बयान कर दो। तो एक मरतबा कहा कुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम थुम्मा नब्तहिल फनजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन, का इसमें तो नफ्से रसूल अली इब्ने अबी तालिब है, क्या तुम्हारे लिए लाजिम है इस आयत को बयान करो, किसी और आयत को बयान करो। तो एक मरतबा इब्ने अब्बास गोया हुए अम्मा यतसाअलून अनिन नबाए अज़ीम अल्लज़ी हुम फीहि मुख्तलिफून, का ये नबाए अज़ीम से मुराद अली इब्ने अबी तालिब है, क्या
तुम्हारे लिए जरूरी है कि यह आयत बयान करो, तुम कोई और आयत बयान करो? तो एक मरतबा इब्ने अब्बास ने कहा वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअ वला तुफर्रिकु, कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो। तो हाकिम शाम गोया हुआ कि हब्लुल्लाह अली इब्ने अबी तालिब है, क्या जरूरी है यह आयत बयान करो, कोई और आयत बयान करो? कहा या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक। कहां कहां बचेंगे? या अय्युहर रसूलो, या अली या अली, या अय्युहर रसूलो बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक। अब एक मर्तबा कांपने लगा, कहा ये वही तो आयत है कि जिसको फरामोश करवाना चाह रहे हैं, जरूरी है ये आयत बयान करो, कोई और आयत बयान करो? तो आगे बढ़े, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। कहा अरे ये इत्माम नेमत की आयत, यानी इत्माम विलायत की आयत, अरे इसके अलावा कुछ और बयान करो? कहा साला साइलुन बे अज़ाबिन वाक़े, कि जब गदीर के मैदान में किसी ने विलायत का इनकार किया था और ये कहा था कि मोहम्मद ये पैगाम आपका है या अल्लाह का, और जब इत्मीनान हो गया अल्लाह का तो कहने लगा कि मैं इस विलायत को नहीं मान सकता, इतना हौसला नहीं है, अल्लाह मुझ पर अजाब नाजिल करे। उसी वक्त आसमान पर परिंदा हवेदा हुआ, उसने एक कंकर फेंका, जैसे काबे के दुश्मन का अंजाम हुआ था वैसा ही अली के दुश्मन का भी अंजाम हुआ। कहा मुझे मालूम है तुम्हें जरूरी है कि यही आयत बयान करो, कोई और आयत बयान करूं? कहा फिर तुम बता दो कौन सी आयत बयान करूं, फिर तुम बता दो कौन सी आयत बयान करूं? तो एक मर्तबा हाकिम शाम कहने लगा तुम सूरह ज़लज़ाल की आयत पढ़ो, इज़ा ज़लज़लतिल अर्ज़ु ज़लज़ालहा ज़लज़ालहा, तुम सूरह ज़लज़ाल की आयतें पढ़ो। तो कहा कि अब तुम यहां पर खता कर रहे हो, तुम्हें याद नहीं कि जब रसूलुल्लाह की वफात के बाद मदीना में ज़लज़ला आया था और सब लोग परेशान हो गए थे, सब बाहर आ गए थे, आज भी तो कहीं ज़लज़ला आया है? फर्क इतना है कि लोग परेशान नहीं हुए क्योंकि कोई अली की नगरी में है, कोई हुसैन की नगरी में है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। कहा सूरह ज़लज़ल की तिलावत करो, अगर तुम्हें याद नहीं है रसूलल्लाह की वफात के बाद, रसूलल्लाह की रहलत के बाद, रसूलल्लाह की शहादत के बाद, सबके मुताबिक मैंने बयान कर दिया, एक साल के अंदर अंदर मदीना में जलजला आया, लोग परेशान हो गए, बाहर आए, अली इब्ने अबी तालिब भी बाहर आए, सूरह ज़लज़ल पड़ी और उसके बाद जमीन पर अपना कदम मुबारक रख कर एक मरतबा जमीन से खिताब करके कहा ए जमीन अबू तुराब तुझे हुक्म दे रहा है साकित हो जा। जमीन साकित हो गई। कहा अब जब भी ये आयात पढ़ी जाती है अहले मदीना को वो वक्त याद आ जाता है, अहले मदीना को वो वक्त याद आ जाता है। लिहाजा अली इब्ने अबी तालिब के फजाइल से कहां कहां बचोगे? किसी शायर ने बहुत खूबसूरत जुमला कहा है, हर जा अली मिलेंगे ना दामन बचाइए, हर जा अली मिलेंगे ना दामन बचाइए, बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए। तो अज़ीज़ान मोहतरम कहां कहां अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम से बचा जाएगा? मैंने आपसे आपके सामने कल बयान किया था कि जन्नत में जाना है तो इस या अली की सदा के आदि हो जाइए। इस या अली की सदा के आदि हो जाइए, इसलिए आदि हो जाइए क्योंकि जब जन्नत का दरवाजा खटखटाया जाएगा, जन्नत का दरवाजा खटखटाया जाएगा तो सदा आएगी या अली हो या अली हो या अली। अब कहां कहां अली से बचेंगे, कहां कहां अली से बचेंगे? और अल्लाह ने भी एक अजीब इंतजाम किया, एक अजीब इंतजाम किया है। फरमाते मेरे और आपके मौला हजरत अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातो वस्सलाम, मैं यमुत यरिनी, जो भी मरेगा मुझे देखेगा,
मोमिन हो गैर मोमिन हो, काफिर हो मुसलमान हो, मुहिब हो दुश्मन हो, जो मरेगा मुझे देखेगा, मुझे देखे बगैर नहीं जाएगा, मुझे देखे बगैर इस जहान से नहीं जाएगा। मैं अक्सर इस आले सवाब की मजलिस में ये जुमला कहा करता हूं और आप इसको मुशाहिदा करेंगे कि अक्सर तस्वीर दिखाई जाती हैं कि जो हरम का दिफा करते हुए शहीद हुए और उसके मद्दे मुकाबिल जो दुश्मनाने दीन थे, जो दुश्मनाने अहले बैत थे, उनकी भी तस्वीर आती है। तो वहां कुछ और मंजर होता है, यहां कुछ और मंजर होता है। यहां चेहरे पर मुस्कुराहट होती है, वहां चेहरे पर कर्ब होता है। हथियार दोनों को वही लगे हैं, ये भी उन्हीं हथियारों के जरिए मरे हलाक हुए और ये भी उन्हीं हथियारों के वसीले से शहादत के दर्जे पर पहुंचे। मामला चेहरों का फर्क क्यों है? कहीं चेहरे इतने बिगड़े हुए, कहीं चेहरे इतने खुशहाल, ये मामला क्यों हुआ? कहा कि जिसके दिल में अली इब्ने अबी तालिब की मोहब्बत थी तो मरते वक्त जब अली इब्ने अबी तालिब की जियारत हो गई, आप जरा बताइए कि आप अगर पूरे दिन की थकन के बाद एक जुमला कोई ऐसा जो फजीलत अमीरुल मोमिनीन का दिल को छू जाए, खस्तगी दूर नहीं हो जाती, थकन दूर नहीं हो जाती? एक जुमला जो फजीलत अली इब्ने अबी तालिब का दिल से गुजर जाए तो इंसान की खस्तगी दूर हो जाती है। तो यहां पर जब मरने वाला अपने सामने अपने मौला को देखता है कि दुनिया में जब कभी ठोकर लगती थी या अली अदरकनी कहता था बच जाता था, होता था या नहीं होता था? इधर या अली अदरकनी कहा, एहसास हुआ कि जैसे किसी ने आकर बाजू थाम लिया, एहसास हुआ जैसे किसी ने आकर बाजू थाम लिया। तो अब जब मरते वक्त अपने मौला को सामने देखेगा तो क्या कैफियत होगी? जब मरते वक्त अपने मौला को सामने देखेगा तो क्या कैफियत होगी? फरते मुसर्रत से चेहरे पर हुब्बे अली की तजल्ली हो जाती थी और इधर हुब्बे अली की तजल्ली हुई उधर मलकुल मौत ने एहतराम के साथ रूह को कब्ज किया, तो वो आसार बाकी रह जाते हैं चेहरे पर इन शहदा के। हत्ता आम अफराद जो हुब्बे अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम दिल में रखते हैं, आप उनके चेहरों को देख लें बादस मर्ग, बादस वफात उनके चेहरों को देखें, एक चेहरे पर नूर है, एक इत्मीनान है। मुख्तलिफ कॉमेंट्स आते हैं, ऐसा लग रहा है सो रहे हैं, ऐसा लग ही नहीं रहा मैयत है, हुब्बे अली अलैहिस्सलाम का असर है। जैसे ही चेहरे पर फजीलत अली सलावत पढ़ मोहम्मद, जैसे ही चेहरे पर फजीलत अली इब्ने अबी तालिब, मोहब्बत अली इब्ने अबी तालिब, एहतराम अली इब्ने अबी तालिब, इमामत अली इब्ने अबी तालिब की तजल्ली हुई, मलकुल मौत ने रूह को कब्ज कर लिया, उसी हालत में चेहरा बाकी रह गया। और जिसने पूरी जिंदगी अली के नाम से अपनी तेवरियां चढ़ाई थी, अपना मुंह बिगाड़ा था, जैसे ही अली को देखकर अब मरते वक्त कुछ और रहा नहीं, यही इब्ने अब्बास जब बात आ गई है तो आपके सामने और बयान कर दे, तो अब जब मरते वक्त अली इब्ने अबी तालिब के को अपने नजरों के सामने देखा तो एक मरतबा तड़प गया कि हाय अब मैं क्या करूं, वो हसरत और अफसोस के आलम में, क्योंकि अब तो तौबा का दरवाजा बंद हो चुका, अब नहीं है मौका तौबा का। तो यहां पर इब्ने अब्बास से किसी ने पूछा कि ये आयत जो सूरह नबा में है, या लैतनी या कि रोज़े क़यामत व यकुलुल काफिर या लैतनी कुंतु तुराबा, रोज़े क़यामत काफिर ये कहेगा कफे अफसोस मरकर, ए काश मैं मट्टी होता, तुराबा पे दर तवज्जो रखिएगा। इब्ने अब्बास ने अब यहां पर तर्जुमा इसका क्या किया, तफसीर क्या बयान की, कहा मैंने अल्लाह के रसूल से सुना है जब इस आयत के बारे में पूछा गया, इब्ने अब्बास बताइए कि ये आयत किसके लिए नाजिल हुई है, व यकुलुल काफिर या लैतनी कुंतु तुराबा, कहा मैंने अल्लाह के रसूल से सुना है कि अल्लाह के रसूल फरमा रहे थे कि रोज़े क़यामत इनकार करने वाला, काफिर के एक माना इनकार करने के भी हैं, इस्तिलाही काफिर नहीं, अगर तर्जुमा आप देखें इनकार करने वाला, कहा कि रोज़े क़यामत इनकार करने वाला कफे अफसोस मलकर कहेगा, ऐ काश मैं तुराबी होता, ऐ काश मैंने अबू तुराब को तस्लीम कर लिया होता, ऐ काश मैंने उनकी विलायत को मान लिया होता, काश उनकी विलायत को अपने दिल में जगा दी होती, काश उनकी विलायत को अपने ऊपर नाफिस किया होता, काश उनकी विलायत को अपने घर में नाफिस किया होता, काश उनकी विलायत को, अब ये सारे जुमलात में आगे बढ़ा रहा हूं कि विलायत अली यानी क्या, विलायत अली यानी क्या, फिर सिर्फ कसीदा, विलायत अली यानी सिर्फ मुस्कुराहट,
विलायत अली यानी सिर्फ खिताबत नहीं, विलायत अली इब्न अबी तालिब का पैगाम इससे बहुत आगे है। उस विलायत के पैगाम को मुझे और आपको समझना है कि जिससे मेरी और आपकी जिंदगी विलाई बने, जिससे मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर विलायत के हम और आप परताव नजर आए, अक्स नजर आए कि हां ऐसे होते हैं अली इब्न अबी तालिब के मानने वाले। दुनिया देखकर समझ जाए कि अली का चाहने वाला और है और है, अली का चाहने वाला और है और है। कितनी विलायत के पैगाम आपके सामने मुसलसल बयान किए जाते हैं और इन फजाइल का मकसद बाखुदा मेंबर पर बैठकर अगर मौका होता सर पर कुरान रखकर आपके सामने कहते हैं अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम की इससे कोई मुनफियत वाबस्ता नहीं है कि मैं और आप उनके फजाइल बयान करें। वाकई उनको जरूरत नहीं है, असलन जरूरत नहीं है कि मैं और आप उनके फजाइल बयान करें, उनके फजाइल सुने। ये हमारी जरूरत है कि जब अमीरुल मोमिनीन के फजाइल बयान होते हैं ना, दिल में इश्क पैदा होता है, दिल में मोहब्बत पैदा होती है। तो अब क्या कोई मोहब्बत करने वाला ऐसा होगा कि जो अपने महबूब का दिल दुखाए? अब यहां हमारे मोहब्बत का भी एक इम्तिहान है, एक मिलाक है, एक मीजान है। मोहब्बत अली इब्न अबी तालिब, एक पलड़े में मोहब्बत अली को रखी है, एक पलड़े में अमल को रखी है। अगर अमल में संगीनी है तो इसका मकसद है मुहिब अली है। बीबी क्या फरमाती हैं, विलायत का एक जुमला आपके सामने बयान कर दूं, बीबी की शान और शौकत को मद्देनजर रखते हुए एक सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। विलायतुना अमानुन लिल फरका, हमारी विलायत तुम्हें तफरके से बचाने के लिए है। ऐ मेरे जवान भाइयों, ऐ मेरे दोस्तों, ऐ मेरे बुजुर्गों, विलायत तफरके से बचाने के लिए है। अहले विलायत की खताओं को नजरअंदाज किया करें। जब तक ये समझे कि खताएं आमदन नहीं हो रही हैं, दीन के खिलाफ नहीं हो रही हैं, हत्तल इम्कान नजरअंदाज करें। ये अहले विलायत का एक दूसरे पर हक है। इमामतुना अमानुन, इमामतुना निजामुन लिल मिल्ला, और हमारी इमामत मिल्लत को मुनज्जम करने के लिए है। वसीयत आखिर मौला की, उसीकुम बितक्वल्लाह व नज़्म अम्रकुम, मैं तुम्हें तक्वा इलाही की वसीयत करता हूं, उमूर को मुनज्जम करने की वसीयत करता हूं। अली चाहते हैं कि उनका चाहने वाला मुत्तकी भी हो, मुनज्जम भी हो। चाहते हैं अमीरुल मोमिनीन कि उनका चाहने वाला मुत्तकी भी हो, मुनज्जम भी हो। गैर मुत्तकी को अली इब्ने अबी तालिब कबूल नहीं करते, गैर मुनज्जम को अली इब्ने अबी तालिब कबूल नहीं करते। अपनी मिल्लत में अमीरुल मोमिनीन नज्म व नस्क को देखना चाह रहे हैं, तक्वा देखना चाह रहे हैं। और बार बार अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम के चाहने वाले, उनका किरदार हमारे सामने। कमांडेंट चीफ थे मालिक उश्तर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की जाहिरी दौरे खिलाफत में, क्या कैफियत थी? बाजार से गुजर रहे थे, बद्दुओं के मिजाज के मुताबिक, आराब के मिजाज के मुताबिक, एक अरब ने खाक उठाई, मालिक उश्तर के चेहरे पर डाल दी। दूसरा दुकानदार आया, कहा ये क्या किया तुमने? कहा ऐसे ही एक आदमी जा रहा था, उसके साथ मजाक किया है, ये मजाक था उनका। कहा तुझे मालूम है ये कौन था? कहा नहीं, आम आदमी था। कहा मालिक उश्तर, जैसे ही मालिक उश्तर का नाम सुना कांपने लगा, अब तलाश में निकला। रुतबा था, एक आला रुतबा था अमीरुल मोमिनीन की दौरे हुकूमत में। तलाश में मालिक उश्तर की निकला, बिलाखिर किसी ने बताया कि मालिक उश्तर मस्जिद गए हैं। गया, मालिक उश्तर को नमाज पढ़ता हुआ देखा। मालिक उश्तर ने नमाज के बाद दुआ की, जैसे ही दुआ खत्म हुई कदमों में लिपट गया। मालिक मुझे माफ कर दे, मुझे नहीं पता था आप मालिक हैं। बहुत से लोगों को नहीं पता होता ना कि मालिक है। क्या मुझे नहीं पता था कि आप मालिक हैं? मालिक उस्ताद ने कंधों से पकड़ कर उठाया, कहा मैंने उसी वक्त माफ कर दिया था जब तूने ये अमल अंजाम दिया था, मैंने उसी वक्त माफ कर दिया था। कहा नहीं, दिल से माफ करें। कहा तेरी ही वजह से मस्जिद में आया था कि अल्लाह तेरी इस्लाह करे, तुझे यह नहीं मालूम था कि मैं मालिक उस्ताद हूं, ये तो मालूम था कि मैं एक मुसलमान हूं।
یہ ہیں علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے تیار کیے ہوئے افراد، ایسے لوگ چاہتے ہیں علی، یہ تمنا ہے امام علی علیہ السلام کی، اور یہی تمنا ہے امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ اسی لیے اس ولایت کو اتنا زیادہ بیان کیا جاتا ہے کہ ولایت ہے کیا، دنیا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل کے کن کو درک نہیں کر سکتی۔ اب اس فرش عزا پر آنے والوں کی برجستگی کو کوئی سوچ سکتا ہے؟ جب یہ بچے آ کر مرثیہ پڑھتے ہیں، سلام پڑھتے ہیں، آپ مختلف جگہ پر جا کر دیکھیں مجالس میں، وہ بچے جو یہیں براٹ اپ ہوئے ہیں، جو شاید اپنی زندگی میں اتنی فصاحت کے ساتھ اردو نہ بول سکیں، لیکن فرش عزا حسین کی برکت یہ ہے کہ جب یہاں آ کر سلام یا نوحہ یا مرثیہ پڑھتے ہیں تو انہی الفاظ کو ادا کرتے ہیں، دل سے کرتے ہیں، دل سے کرتے ہیں۔ ایک مزاج بنا دیا ہے فرش عزا نے، ایک قوم کو تیار کیا ہے اس فرش عزا حسین ابن علی نے، ایک ایسی قوم کو تیار کیا ہے کہ جس کے اندر بالیدگی ہے، جس کے اندر شعور ہے، جس کے اندر حق سے دفاع کرنے کی طاقت ہے، قوت ہے۔ اور تاریخ میں آپ کو ایسے کئی لوگ ملیں گے، ایک شخص ممبر پر بیٹھ کر کہنے لگا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، ایک عورت گزر کے جا رہی تھی مسجد سے، جیسے ہی صدا آئی آ گئی مسجد میں۔ یہ ہے عزادار، یہ ہے شعور، یہ ہے آگہی، یہ ہے بصیرت۔ بنو امیہ کا دور ہے، مسجد میں آ گئی، کہا اس شخص نے ایسا دعویٰ کیوں کیا جو تو نہیں کر سکتا؟ کہا میں نے کون سا دعویٰ کیا؟ کہا تو نے سلونی کا دعویٰ کیا ہے، یہ دعویٰ تو فقط آل محمد کو زیب دیتا ہے اور علی ابن ابی طالب کیا کرتے تھے۔ کہا تجھے جو سوال کرنا ہے وہ سوال کر، جو سوال کرنا ہے سوال کر۔ تو جانتے ہیں عورت نے سوال کیا کیا؟ اب یہاں سے ہمارے دوست کوئی اور نقطہ نہ لے لیں، عرب مستقل سر پر پگڑی بھی باندھتے تھے، دوش پر ابا بھی رکھتے تھے، چاہے کہیں سے بھی تعلق رکھتے ہوں، کسی عرب کے علاقے سے تعلق رکھتے ہوں۔ پتلا ہمارے کچھ لوگ ہیں نا، نقطے نکال لیتے ہیں، انٹرنیٹ کے اوپر آتے ہیں، وزیر روایات۔ ایک وزیر روایات تیار کرنے والے، ان کی خسارت کو اب تک ہم بھگت رہے ہیں۔ اب تو ماشاءاللہ ایسے ایسے ہمارے جوان آ گئے ہیں جو ایم معصومین علیہ السلام کے، مجھے نہیں پتا کہ کہاں سے آتی ہیں روایات، اپنی جانب سے نسبت دے کر بڑا فخر محسوس کرتے ہیں کہ دین کے لیے کوئی کام کر رہے ہیں۔ نہیں عزیزان محترم، چاہے بات اچھی ہو، حق نہیں ہے کہ میں اور آپ بغیر تصدیق کے اہل بیت کی طرف نسبت دیں، روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں مسئلہ، گناہ کبیرہ میں سے اہل بیت اطہار کی طرف ایسی بات کی نسبت دینا بغیر کسی واسطے کے کہ جو انہوں نے نہ کہی ہو، حق نہیں ہے میرے اور آپ کے پاس، کیونکہ ان کی طرف اپنی مرضی سے کسی بھی بات کی نسبت دے دینا گویا ان کو سکھانا ہے، اور جو ان کو سکھاتا ہے وہ برباد ہو جاتا ہے، جو ان سے سیکھتا ہے وہ آباد ہوتا ہے، وہ آباد ہوتا ہے۔ آ گئی یہ مسجد میں، اور آنے کے بعد اس نے کہا کہ تمہیں اگر کوئی سوال کرنا ہے تو سوال کرو۔ کہا میرا کوئی اور سوال نہیں ہے، یہ بتا جو تُو نے سر پر پگڑ باندھا ہوا ہے اس میں پیچ کتنے ہیں؟ کوئی اور سوال نہیں کرتی۔ میرا مولا تو بیٹھ کر کہتا تھا میں زمین کے راستوں سے زیادہ آسمان کے راستوں کو جانتا ہوں، اب تو نے سلونی کا دعویٰ کیا، یہ بتا کہ جو سر پر پگڑ ہے اس میں پیچ کتنے ہیں؟ پریشان ہو گیا، کہنے لگا اے عورت تو اپنی مرضی سے آئی ہے، اپنے شوہر کی مرضی سے آئی ہے؟ تو اپنی مرضی سے آئی ہے یا اپنے شوہر کی مرضی سے آئی ہے؟ اگر تو اپنی مرضی سے آئی ہے تو تجھ پر، اور اگر شوہر کی مرضی سے آئی ہے تو اس پر۔ تو اس برجستہ عورت نے کہا کہ یہ حکم صرف میرے لیے ہے یا سوا تمام خواتین کے لیے ہے؟ یہ حکم صرف میرے لیے ہے یا سب کے لیے؟ پریشان ہو گیا، اٹھ کر جانے لگا تو علی کے چاہنے والے، اس فرش عزا پر تیار ہونے والے ہر دور میں ایسے افراد ہیں۔ میں بہت ٹھہر کر تذکرہ کرتا ہوں میر انیس اور مرزا دبیر کا، کیونکہ جب اس وادی میں چلے جاؤ تو وہاں سے نکلنا پھر تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ موازنہ لکھا مولانا شبلی نعمانی نے، موازنہ انیس و دبیر، پروفیسر صاحب جو ہے کہتے ہیں اس کو زیادہ لطف لیں گے، اور دیگر شعرا بھی اس طرف، اور جو ذوق شعری رکھتے ہیں ان کو بھی اس طرف یقین توجہ ہوگی۔ بہت اچھی کتاب تالیف کی، لکھی، تحریر کی۔ اس موازنے کے اندر انہوں نے کہا کہ انیس کے جو مرثیے ہیں وہ آسان ہیں، لوگوں کی سمجھ میں آ جاتے ہیں، دبیر کے تھوڑے سخت ہیں۔ بہت سارے اشعار اس کے اندر انہوں نے بیان کیے، ایک آپ کے سامنے تبرکن بیان کر دیتا ہوں۔
کہا کہ دبیر نے کہا زیر قدم والدہ فردوس بری ہے، زیر قدم والدہ فردوس بری ہیں. انیس نے کہا سنتے ہیں ماں کے پاؤں کے نیچے بہشت ہے. پھر اس کے بعد آگے جا کر کہتے ہیں کہ انیس کی شاعری تو آسان ہے لیکن بعض جگہ اردو کے قواعد کا انہوں نے بالکل خیال نہیں رکھا، گویا جیسے اردو آتی ہی نہیں تھی، گویا جیسے اردو آتی ہی نہیں تھی. اب انیس کے لیے کوئی کہے کہ اردو نہیں آتی تھی، جناب شیکسپیئر کو انگلش آتی تھی، انیس کو اردو نہیں آتی تھی. کہا کہ مرثیہ، انہوں نے کہا بہت مشہور مرثیہ ہے، باخدا فارس میدان تحور تھا حر، باخدا فارس میدان تحور تھا حر، ایک دو لاکھ، باخدا فارس میدان تحور تھا حر، ایک دو لاکھ ہزاروں میں، ایک دو لاکھ کے لشکر میں بہادر تھا حر، باخدا فارس میدان تحور تھا حر، ایک دو لاکھ کے لشکر میں بہادر، ایک دو لاکھ کیا لشکر میں بہادر تھا حر. اس طریقے کا کوئی شعر جو اس وقت میرے ذہن سے محو ہو گیا. بہرحال خوب اس پہ انہوں نے اعتراض کیا. اب میں بتا رہا ہوں کہ فرش عزا پر کیسے لوگ تیار ہوتے ہیں. ایک بچہ اپنی کلاس میں تھا، اردو لٹریچر کے ٹیچر نے میر انیس کے لیے ایک پہلے سے مقدمہ تیار کیا اور آنے کے بعد کلاس میں درس دینا شروع کیا اور کہنے لگے کہ جناب میر انیس کو تو اردو ہی نہیں آتی تھی، پتہ نہیں بعض لوگ کیوں ان کی اتنی شان بڑھا دیتے ہیں. انہوں نے تو کہہ دیا کہ جناب ایک دو لاکھ سواروں میں بہادر تھا حر، باخدا فارس میدان تحور تھا حر، ایک دو لاکھ سواروں میں بہادر تھا حر. کہا کہ اردو میں ایک دو لاکھ نہیں کہا جاتا، لاکھ دو لاکھ کہا جاتا ہے. توجہ رکھیے گا، اب آپ کا ذہن شعر میں نہ الجھے، اب جو میں بتا رہا ہوں اس میں آ جائیے. کہا ایک دو لاکھ نہیں کہا جاتا، کہا جاتا لاکھ دو لاکھ، اردو صحیح اگر کوئی بولنے والا ہو تو. اس بچے نے ہاتھ اٹھایا، کہا استاد محترم میر انیس نے غلط نہیں لکھا ہے، انہوں نے غلط نہیں کہا تھا، آپ پڑھ غلط رہے ہیں. جسارت کر رہا ہوں، گستاخی معاف، آپ کے پڑھنے کا انداز صحیح نہیں ہے. کہا کہ آپ صحیح کر دیجئے جناب. کہا کہ شعر یہ ہے کہ باخدا فارس میدان تحور تحور، ایک دو لاکھ سواروں میں بہادر تحور. کہا آپ ایک دو لاکھ پڑھ رہے ہیں، میر انیس سے کہا ایک دو لاکھ سواروں میں بہادر تحور. تو کہا کہ بیٹا یہ جواب کہاں سے سیکھا؟ کہا میرے جواب کو چھوڑیے، مجھے یہ پتا ہے آپ اعتراض کہاں سے لائے ہیں، مجھے یہ پتا ہے کہ آپ کا اعتراض کہاں سے. تو عزیزان محترم، اس فرش عزا پر جو بچے آتے ہیں اور خصوصاً وہ جوانان کہ جو صاحب اولاد ہیں یا جو شادی کریں گے انشاءاللہ صاحب اولاد ہوں گے، خصوصاً اس سرزمین پر اپنے آپ کو اپنے مراکز سے مربوط رکھیے تاکہ علی و فاطمہ و حسن و حسین سے مربوط رہیں. ضروری ہے، آپ کی شرعی وظیفہ ہے کہ اپنے بچوں کو اسی مکتب پر باقی رکھیے، اسی مکتب پر باقی رکھیے تاکہ ولایت اہل بیت اطہار علی السلام آپ کے دل میں جگہ کرے، تاکہ ولایت اہل بیت اطہار علی السلام کو آپ سمجھیں، تاکہ معرفت اہل بیت اطہار علی السلام آپ کے اندر پیدا ہو. اسی فرش عزا سے آپ کو شعور و رشد و آگہی ملے گا. میں اپنے جوان بھائیوں سے خطاب کر رہا ہوں، اسی فرش عزا پر آپ کو شعور و رشد و آگہی ملے گا، اسی پر فضائل اہل بیت اس لیے تواتر کے ساتھ بیان کی جاتے ہیں کہ میرے اور آپ کے دل کے اندر امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی جو محبت ہے، جس کو ہم اور آپ ہر نماز میں تمنا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، کم سے کم دو دفعہ اس دعا کو پڑھتے ہیں جو واجب دعا ہے. جب کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ اس صراط مستقیم سے کیا مراد ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا توقف کیجئے. چند مرتبہ سوال کیا، جب مسجد میں علی آ گئے تو ایک مرتبہ اشارہ کر کے کہا ھذا صراط المستقیم، یہ ہے صراط مستقیم. تو عزیزان محترم، اس مجلس میں فضائل و مصائب اہل بیت اطہار اس لیے بیان کیے جاتے ہیں کہ میرے اور آپ کے دل میں صرف اہل بیت اطہار علیہ السلام. جس دل میں نجاست ہو اس دل میں اہل بیت اطہار نہیں آ سکتے، توجہ رکھیے گا. جس دل میں نجاست ہو، کیونکہ وہ آئے تطہیر کا مزداق ہے، کثافتوں میں ان کا کوئی کام نہیں ہے. جہاں نور ہو وہاں اہل بیت اطہار علیہ السلام سمائیں گے. اپنے قلب کو مجھے اور آپ کو نورانی کرنا ہے، بس یہ فضائل
मैं और आप इसलिए बयान करते हैं। चंद एक नुकात इमामत के हवाले से, विलायत के हवाले से और बयान कर दूं और फिर आपकी जहमत तमाम, लेकिन ये चंद एक नुकात क्योंकि मैं ज़रूरी समझता हूँ कि अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलाम के उन मतालिब को, उन मफाहिम को मैं और आप सही से समझ सकें, दर्क कर सकें कि किसी ने आकर मेरे और आपके तीसरे इमाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से दरियाफ़ किया, कहा कि मौला मार्फत खुदा क्या है। इमाम ने कहा अल्लाह की सिफात की मार्फत पैदा करो, उसकी ज़ात की मार्फत तुम हासिल कर ही नहीं सकते। कहा कि मौला कैसे हासिल की जाए, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो। इमाम ने कहा हर दौर के इमाम की मार्फत लाजिम करार दी है अल्लाह ने इसलिए ताकि खुदा की मार्फत पैदा हो। इमाम ज़माना की मार्फत हो गई ना तो यकीन जानिए खुदा की मार्फत हो जाएगी। फ़ज़ाइल अहले बैत अथार सुनकर गाली बन जाना कमाल नहीं है, फ़ज़ाइल अहले बैत सुनकर आली बन जाना कमाल है, फ़ज़ाइल अहले बैत सुनकर आली बन जाना कमाल है, गुलफ करना कमाल नहीं है, उनकी राह पर चलने वाला कामिल हुआ करता है। सलमान बनना कमाल है, मिर्दाद बनना कमाल है, अबू ज़र बनना कमाल है। अल्लाह ने फजीलत अता की है ने, और उस फजीलत को मैं और आप दर कर लें। बहुत सारे सवालात हमारे जवानान से होते हैं कि आप ये बताइए कि अगर अली इब्ने अबी तालिब से ज़्यादा मोहब्बत होती तो रसूलल्लाह खतरात में छोड़कर अली को क्यों जाते। उरिया तलवारों की छाँव में अली को छोड़कर चले गए, आप तो कह रहे कि सबसे ज़्यादा मोहब्बत अली से थी तो यहाँ पर अली को छोड़कर क्यों गए हैं। तो हम उसका जवाब ये देते हैं कि जनाब जवाबात तो बहुत सारे हैं और उलमा ने बेहतरीन जवाबात दिए हैं, चंद एक आपके सामने बयान कर दूं। कहा अली को क्यों छोड़कर गए, कल मैंने आपको बयान किया था ना कि रसूल अल्लाह के बदन से नूर साते होता था, रसूल अल्लाह के बदन से नूर साते होता था, नूर निकलता था, लोग पहचान जाते थे कि ये कौन है और इनका गैर कौन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको मुंतखब किया अपने बिस्तर पर सोने के लिए। अच्छा कैसे हिजाबात थे कि उसमें भी वो समझते रहे, कुफार बाहर खड़े थे, कबाइल के सरदार उरिया तलवारें लिए, बेनयान तलवारें लिए और रसूल पर हमला करना चाहते हैं। रसूल ने हजरत अली अलैहिस्सलाम को अपने बिस्तर पर सुलाया। थोड़ा तहम्मुल से इस वाक्य को सुनते जाएं इंशाल्लाह ताकि नतीजा मिल जाए हमें। कोई अमीरुल मोमिनीन एक रात में कितनी नमाजें पढ़ा करते थे, 1000 रकत नमाज, लेकिन जब रसूलुल्लाह ने कहा ना अली हमारे बिस्तर पर सो जाओ, किसी जगह मुझे यह नहीं मिला कि अमीरुल मोमिनीन ने कहा या रसूलुल्लाह मेरी 1000 रकत नमाज का क्या होगा। इताअत का मरहला देखिए, इससे मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप नमाज शब पढ़ना छोड़ दें, अली का शिया नमाज शब नहीं छोड़ा करता, कोशिश करें नमाज शब पढ़े, लेकिन यहां रसूलल्लाह की इताअत बताना चाह रहे हैं कि जो मोहम्मद कह रहे हैं वही इबादत है, उसमें चुआ चरा नहीं है। कई अली हमारे बिस्तर पर सो जाए, और अली इब्ने अबी तालिब की तो आदत थी, शाबे अबी तालिब में हजरत अबी तालिब यही किया करते थे, कभी एक बेटे को रसूल की जगह पर, कभी दूसरे बेटे को रसूल की जगह पर, कभी तीसरे बेटे को रसूल की जगह पर, कभी अली इब्ने अबी तालिब को रसूल की जगह पर, ताकि अगर कोई शबकून कुफार मारे तो मेरे बच्चे जद में आ जाए, मोहम्मद अरबी को कुछ ना हो। अब इससे ज्यादा मोमिन और मुवाहिद कौन होगा, इससे ज्यादा ईमान की शान क्या होगी। कहा अली हमारे बिस्तर पर सो जाइए, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम दराज हो गए, दराज हो गए, नून मत समझिएगा इसको, एक नुक्ते ने मुझे महरम से मुजरिम कर दिया, हम दुआ लिखते रहे और वो दगा पढ़ते रहे, ऐसा ना हो मामला। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम बिस्तर पर लेट गए, और जब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम लेटे तो लेटे थे अली, कुफार समझ रहे थे लेटे हैं नबी, थे अली वो समझ रहे थे कि हैं नबी, क्योंकि वही नूर को महसूस कर रहे थे और उसी खुशबू को इस्तेमाल कर रहे थे जो रसूल अल्लाह के तने अथर से आती थी। और कितने हिजाबात थे, कब उगदा खुला कि अली हैं नबी नहीं है, कितने हिजाबात थे, एक हिजाब था दीवार का, एक हिजाब था रात का, और एक हिजाब था उस चादर का जो
अमीरुल मोमिनीन ओढ़े हुए थे, जब तीन हिजाबात हटे तो कुफार को समझ में आया कि ये तो अली है। जब तीनों हिजाबात हट गए तो समझ में आया दुनिया के कि अली है, ये वाकया अली है। तो अजीजान मोहतरम, ये अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातो वसलाम कहा कि अगर मोहब्बत होती तो इनको तलवारों के छाव में क्यों छोड़कर जाते, इनको साथ लेकर जाते, खतरात में क्यों छोड़ के चले गए। तो अजीजान मोहतरम मामला बहुत संगीन था, शब हिजरत का मामला आसान नहीं था। अब जरा मंजर देखिए, बिस्तर पर रसूल अल्लाह सुला रहे हैं, बिस्तर से कभी कोई कजावत का हुक्म जारी होता है, बिस्तर से कोई जीशऊर फैसले किया करता है, बिस्तर पर महवे इस्तराहत होने के लिए इंसान आता है, सोता है, फैसले नहीं किया करता, हुक्म सादर नहीं किया करता। जब रसूलुल्लाह जा रहे थे अपने बिस्तर पर अली को सुलाकर गए थे और जाते हुए कहा था, ये अली ये अमानतें हैं, फला काफिर को दे देना, फला मुशरिक को दे देना, फला जंदीक को दे देना, सारी अमानतें भी अली को देकर गए। तो अब मुझे इतना सा जवाब दे दीजिए कि जो नबी ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि बिस्तर, जबकि फैसला बिस्तर से नहीं होना, हुक्म बिस्तर से सादर नहीं होना, अहकामात सादर नहीं होने, जब नबी अपना बिस्तर अली के सिवा किसी को देकर ना जाए तो अपना मिंबर जिससे फैसले सादर करने हैं अली के सिवा किसी को दे जाएंगे? जब नबी अपना बिस्तर अली के सिवा किसी को ना दे तो क्या अपना मिंबर अली के सिवा किसी को दे जाएंगे? और जाते हुए जो अमानतें देके गए थे वो किसकी थी? मुसलमानों की थी, मोमिनीन की थी, कुफार और मुशरिकीन और मुल्हिदीन की। इस्लाम अमानत के बाब में बहुत सख्त है, किसी की भी अमानत हो उसको लौटाना होगा। अब जब कुफार और मुशरिकीन की अमानत के लिए रसूल अल्लाह को अली के सिवा कोई और अमीन नहीं मिला तो अल्लाह की अमानत ऐसे ही किसी को सौंप कर चले जाएंगे? लिहाजा जो सबसे ज्यादा अमीन था उसको रसूल अल्लाह ने अल्लाह के कहने पर मुंतखब किया और उसका नाम है अली इब्ने अबी तालिब। वो जात है अली इब्ने अबी तालिब की। मैंने कल की मजलिस में आपके सामने कहा था कि एक तमन्ना ऐसी थी कि जिस फजीलत को अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा याद करके तड़पा करते थे, रोया करते थे। कल मैंने बहुत फजाइल आपके सामने, बहुत क्या, अपनी हैसियत के एतबार से कह रहा हूं कि मेरी आवाज में जितनी ताकत थी उतने आपके सामने बयान करने की कोशिश की, वरना उनके फजाइल के साथ बहुत लगाना अपने जहल पर दलालत करता है, अपने जहल पर दलालत करता है, बिल्कुल साफ है। वो जो फजाइल आपके सामने बयान किए उसमें मैंने एक जुमला कहा था कि एक फजीलत के फिराक में अली इब्ने अबी तालिब रहे और बिलाखिर उस फजीलत को पाया। वो फजीलत कौन सी थी कि जब अली इब्ने अबी तालिब के सर पर जरबत लगी ना तो मौला ने क्या कहा? फुस्तो व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गया। क्या शान है अमीरुल मोमिनीन की, क्या अजमत है अमीरुल मोमिनीन की, क्या मकाम है अली इब्ने अबी तालिब का। वाकई जरा देखें अली है कौन, दुनिया को बताने की जरूरत है कि अली कौन है। कुरान ने कहा ज़रब अल्लाहु मसलन कलिमतन तैयबा कशजरतिन तैयबा असलुहा साबित व फरुहा फिस समा तूती उकलह कुल्ल हीन बेइज़्न रब्बिहा। पूरी हदीस नहीं पढ़ूंगा, सिर्फ दो जुमले आपके सामने बयान कर दूं कि जब ये आयत नाजिल हुई कि अल्लाह ने कलिमा तैयबा को शजरत तैयबा से मिसाल दी जिसकी जड़ें ज़मीन में रासिख है, जिसकी शाखें आसमान को छू रही हैं, तो एक मरतबा पूछने वाले ने पूछा कि या रसूल अल्लाह ये शजर कौन है? तो हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खिताब करके रसूल अल्लाह ने कहा, या अली अना असलुल कदीम व अंता फरुल जसीम, वो असल मैं हूं जो जमीन में रासिख है और वो फर तुम हो जो आसमान को छू रही है। तो इसीलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के की फतह के मौके पर जब बुत शिकनी करवाई तो अली को अपने दोष पर सवार किया, अली को अपने दोष पर सवार किया। और बहुत खूबसूरत शेर फारसी शायर ने कहा है, अली बरदोश अहमद चश्मे बददूर, अली बरदोश अहमद चश्म बद्दूर आया शुद मानी नूर अला नूर, कि अली बरदोश अहमद चश्म बद्दूर आया शुद मानी नूर अला नूर। कहा कि जब मैंने कुरान में आयत पढ़ी नूर अला नूर तो मुझे समझ नहीं आया नूर बालाए नूर क्या है, लेकिन जब मैंने तारीख का मुताल्या किया, काबे में नबी को देखा और नबी के दोष पर अली को देखा तो मैं समझ गया नूर अला नूर अली इब्ने अबी तालिब की ज़ात बाला सिफात है। एक सलावत पढ़ दे मिलके मोहम्मद व आल। वाकई दुनिया को समझाना है कि अली इब्ने अबी तालिब कौन है। कसीदा मुयसर नशुद ईसादत बे काबा विलादत बे मस्जिद शहादत, कल पढ़ा था ये।
काबे में विलादत हुई, मस्जिद में शहादत हुई। हमारे उस्ताद मोहतरम फरमाते हैं कि काबे की विलादत से लेकर मस्जिद की शहादत तक अली का एक एक सांस अल्लाह के लिए था। लेकिन आप बताइए कि क्या काबे की विलादत के लिए मौला ने कभी कहा कि मैं काबे में पैदा हुआ फुस्तो व रब्बिल काबा, मेरा आगद फातिमा जहरा से हुआ फुस्तो व रब्बिल काबा, रसूल अल्लाह ने मुझे अपने बिस्तर पर सुलाया फुस्तो व रब्बिल काबा। ये शब हिजरत की बात नहीं, शब हिजरत से पहले बचपन में रसूल अल्लाह अपने बिस्तर पर अली इब्न अबी तालिब को सुलाया करते थे। लुआबे दहन से मस करके रसूल ने निवाले को नर्म किया और मेरे दहन में दिया फुस्तो व रब्बिल काबा। उलूम के 1000 अब्वाब रसूल अल्लाह ने मुझे दिए फुस्तो व रब्बिल काबा। मैं जंग में किसी जंग में कुल्ले ईमान बना, किसी में मुसलमानों की शान बना, किसी में मैं मैदान का फाते बना। कभी मैंने दर खैबर उखाड़ा, कभी मेरे लिए जुल्फिकार आई, कभी मेरे लिए आयत आई फुस्तो व रब्बिल काबा। किसी मकाम पर अली ने यह कहा कि मेरा आगद फातिमा जहरा से हुआ फुस्तो व रब्बिल काबा, मैं अबुल हसनैन हूं फुस्तो व रब्बिल काबा। किसी मकाम पर मेरे और आपके मौला ने यह कहा मैं 1000 रकत नमाज पढ़ता था फुस्तो व रब्बिल काबा। हां कहा, मगर जब कहा कि जब सर पर जरबत लगी तो अली ने कहा फुस्तो व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गया, रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गया। अजीजान मोहतरम, इन तमाम तर फजाइल को खुद अमीरुल मोमिनीन ने बयान किया है, बयान किया है, लोगों को कसम दी है। बताओ कि मेरे अलावा कोई था कि जिसका हाथ उठाकर गदीर में रसूल अल्लाह ने कहा तमन गुन तो मौला फहाजा अली उल मौला, इनका बयान किया है। लेकिन फुस्तो व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गया। शहादत वो सआदत है कि जिसको अली ने कामयाबी की सनद अता की है, अली ने कामयाबी की सनद अता की है। इस शहादत को दर करना है। हमारा मकतब मकतब शहादत है, ये मकतब कोई आम मकतब नहीं है। और जो कौम अपने शहदा को फरामोश कर देती है उस कौम का नाम भी दुनिया से मिट जाता है। फख्र है हमारा कि हमारे आइम्मा राह खुदा में शहीद हुए। बस अजीजाने मोहतरम, शहादत हुसैन इब्ने अली वो शहादत के जिसको अल्लाह ने ज़िबह अजीम करा दिया है। जानते हैं ज़िबह अजीम की तफसीर आप तक कैसे पहुंची है? अगर हुसैन ना होते तो इस्लाम खत्म हो जाता। अगर सैयदुश्शहदा ये काम ना करते जो करबला में किया तो इस्लाम खत्म हो जाता, और अगर ज़ैनब ना होती तो करबला खत्म हो जाती। जनाब ज़ैनब औलिया मकाम ने इस करबला को ऐसे बचाया और ऐसे मुंतकिल किया कि अब लाख सऊबतें आए, लाख परेशानियां आए, लेकिन यह पैगाम करबला पहुंचता रहेगा। कौन ज़ैनब? वो ज़ैनब कि अरब की एक रिवायत थी, एक तरीक़ेकार था कि जब बेटी की शादी होती थी ना तो तीसरे दिन माँ को बेटी के घर भेजा जाता था अहवाल पुरसी के लिए। जब जनाब ज़ैनब का अक़्द जनाब अब्दुल्लाह के साथ हुआ और अब्दुल्लाह इब्ने जाफर तैयार के अक़्द में बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा गईं, माँ तो मौजूद नहीं थी। बीबी जहरा की तो पहले शहादत हो चुकी थी। अमीरुल मोमिनीन ने जनाब फिज़ा से कहा कि फिज़ा तुम ज़ैनब की अहवाल पुरसी के लिए जाओ। तीसरे दिन बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को से मिलने जब जनाब फिज़ा गई तो बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को मुसल्ले पे बैठा हुआ देखा। इस घर का तरीक़ेकार है कि मुसल्ले को आबाद किया करते हैं। लेकिन एक अजीब हालत देखी कि आंखों से आंसू जारी हैं, चेहरे पर परेशानी के आसार नमूदार हैं। जनाब फिज़ा ने माँ की तरह पाला था, माँ की तरह हिफाजत की थी, माँ की तरह निगहदाश्त की थी। एक मरतबा जनाब फिज़ा ने तड़प कर पूछा बीबी आप खुश तो हैं ना? जनाब ज़ैनब के आंसुओं में इजाफा हुआ। जानते हैं जनाब ज़ैनब का क्या जुमला नकल किया है बुजुर्गान ने? बीबी फरमाती अम्मा 3 दिन हो गए मैंने अपने हुसैन को नहीं देखा। 3 दिन गुजर गए। ये हैं ज़ैनब। सफ़र के लिए हुसैन चले, ज़ैनब औलिया मकाम साथ साथ चली।
شب عاشور آئی، تمام ماؤں نے اپنے اپنے بچوں کو قربانی کے لیے آمادہ کیا، جناب زینب سلام اللہ علیہ نے بھی بچوں کو نصیحت کی، بچے شہید ہو گئے، کس انداز سے شہید ہوئے کہ نیم جان لاشے جب بچوں کی سانس باقی تھی خیمے میں لائے گئے، طریقہ کار یہ تھا کہ جیسے ہی کسی شہید کا لاشا آتا تھا سب سے پہلے اس کی ماں لاشے پر حاضر ہوتی تھی، لیکن جانتے ہیں کہ جب شور اٹھا کہ اونو محمد گھوڑے سے گر گئے اور ان کے نیم جان لاشے عباس و حسین علیہ السلام خیمے میں لے کر آئے، اب جناب زینب کی تلاش شروع ہوئی کہ زینب کہاں ہے، دیکھا زینب اولیاء مقام اپنے خیمے میں پیشانی کو خاک پر رکھ کر سبحون قدوس رب الملائکۃ والروح، پروردگار اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، بس بیان کیا جاتا ہے کہ جناب زینب بچوں کے لاشوں پر آئیں، ابھی بچوں کی سانسیں باقی تھیں، ایک ہاتھ اپنے چھوٹے بیٹے کے سینے پر رکھا، ایک ہاتھ اپنے بڑے بیٹے کے سینے پر رکھا، نہ جانے آنکھوں میں کیا بات ہوئی، اس کو مقتل نے نہیں لکھا مگر شاید بچوں نے یہ کہا اماں نہر تک گئے تھے مگر پانی سے لبوں کو تن نہیں کیا، ایک ہچکی آئی، بچوں کا دم نکل گیا، بیویوں نے گریہ کیا مگر سلام زینب اولیاء مقام کی عظمت پر زینب نے بچوں پر نوحہ نہیں پڑھا، جناب زینب نے بچوں کا گریہ نہیں کیا، روزے عاشور امام حسین کی شہادت ہو گئی، جناب زینب نے بچوں کو یاد کر کے گریہ نہیں کیا، شام غریبہ کا سناٹا چھا گیا، جناب زینب نے بچوں کو یاد کر کے گریہ نہیں کیا، 11 محرم کو مقتل سے گزری، کبھی اکبر کا ماتم کیا، کبھی حسین کا ماتم کیا، کبھی عباس کا ماتم کیا، زینب نے بچوں کو یاد نہیں کیا، 12 محرم کو کوفہ پہنچی، شہدا کا ذکر کیا مگر اپنے بچوں کا ماتم نہیں کیا، 1 سفر کو شام کے دربار میں آئیں، شہدا پر آنسو بہائے مگر بچوں کا ماتم نہیں کیا، زندان شام میں کبھی علی اکبر کو روئی، کبھی علی اصغر کو روئی، کبھی قاسم کو روئی، کبھی حسین کو روئی مگر نہ روئی تو آنو محمد کو، زندان سے رہائی ہوئی، زندان سے رہائی ہوئی، شہدا کے سر آئے، کبھی حسین کا ماتم کیا، کبھی اصغر کا ماتم کیا، کبھی اکبر کا ماتم کیا مگر آنو محمد کا ماتم نہیں کیا، حتی شام کی عورتوں نے کہا اے بی بیوں آ کر ان دو سروں پر ماتم کرو، لگتا ہے ان کی ماں موجود نہیں ہے، جناب زینب علیا مقام نے کہا کہ ارے ان کی ماں تو موجود ہے مگر وہ ماں اپنے بچوں کو کیسے روئے کہ جس کے سامنے لیلہ کے جوان کا سر ہو، رباب کے شیرخوار کا سر ہو، فاطمہ کے لال کا سر ہو، بس عزیزان محترم کربلا آ کر سیدہ زینب نے تمام شہداء کا ماتم کیا مگر اون محمد کا ذکر نہ کیا، بس عزیزان محترم قافلہ چلتا رہا، بالآخر وہ تاریخ آئی کہ کاروان مدینہ پہنچ گیا، جناب ام کلثوم نے محمل کے پردے کو ہٹایا، نانا کا روزہ نظر آیا، جناب زینب اولیاء مقام نے ام کلثوم کا مرثیہ پڑھا، ام کلثوم مرثیہ پڑھ رہی ہے، مدینہ تو جدنا لا تقبلینا وبالحسرات والاحزان جینا، اے ہمارے جد کے مدینے ہمارے آنے کو قبول نہ کرنا، بڑے حسرت و غم کے ساتھ واپس آئے ہیں، جب گئے تھے تو حسین ساتھ میں تھے، خاص اکبر ساتھ میں تھے، اون محمد ساتھ میں تھے، اب سب کچھ لٹا کر آ رہے ہیں، بس عزیزان محترم زینب نانا کی قبر پر آئی، اب صبر کے بند ٹوٹ گئے، نانا کربلا میں بھرا گھر اجڑ گیا، اے نانا تیرے حسین کا پرسا، اے نانا تیرے اکبر کا پرسا، اے نانا تیرے اصغر کا پرسا، اے نانا مسافرہ نواسی آئی ہے، دستور یہی ہوتا ہے نا کہ جب کوئی مسافر آتا ہے تو سوغات لے کر آتا ہے، نانا زینب بھی سوغات لائی ہے، یہ کہہ کر ایک خون آلود کرتا نکالا، تربت رسول پر بچھا دیا، تربت رسول میں لرزہ تاری ہوا، بس عزیزان محترم سب کا ماتم کیا، اونو محمد کا ماتم نہ کیا، رسول کی تربت سے رو کر حسین کے گھر میں آ گئی، حسین کے گھر میں آ گئی، اب جب حسین کے گھر میں آئی نا
आना और मदीने की औरतें आना शुरू हुई। कभी अकबर का पुरसा लिया, कभी कासिम का पुरसा लिया, कभी असगर का पुरसा लिया, कभी हुसैन के गम में फुगा की, सबको रोती रही, कूफा और शाम के मनाजिल बयान किए, मगर अपने बच्चों का मातम न किया। अब कुछ दिन के बाद जनाब अब्दुल्लाह इब्ने जाफर तैयार आए और आकर इमाम सैयद सज्जाद से कहा, आका मेरा घर वीरान हो गया, आका मेरा घर वीरान हो गया, मेरा घर उदास हो गया, अगर इजाजत दे तो आकाजादी को अपने घर ले जाऊं। कहा, अब्दुल्लाह जनाब जैनब आपके अक्द में है, आप मुख्तार हैं। जनाब जैनब को इत्तला दी, जनाब जैनब हुसैन के सफे मातम से उठी, बोझल कदमों के साथ जनाब अब्दुल्लाह से कहा, अब बयान करने वाले बयान करते हैं, ऐ अब्दुल्लाह एक ख्वाहिश और है, जैनब माँ की कब्र पर जाना चाहती है, जैनब माँ की तुर्बत की जियारत करना चाहती है। बस अजीजान मोहतरम बयान करने वाले बयान करते हैं, सैयदा की कब्र सरुल्ला है, मगर अल्लाह जाने जैनब ने किस मकाम पर माँ के नजदीक जाकर कलाम किया होगा। अब बयान किया जाता है, बिनाते हाशमिया जैनब के साथ चली और जैनब ने माँ की कब्र पर, अम्मा अम्मा तेरा भरा घर उजड़ गया, अम्मा करबला में अली अकबर का सीना छिद गया, असगर का गला तीर से शोभा से कट गया, ऐ अम्मा कासिम का लाशा पामाल हुआ। अम्मा तेरे हुसैन का पुरसा, अम्मा तेरे अब्बास का पुरसा, अम्मा तेरे अकबर का पुरसा, अम्मा तेरे कासिम का पुरसा। बस अजीजा ने मोहतरम जनाब जैनब पुरसा देते देते गश आ गया, बिनाते हाशमी आगे बढ़ी, जनाब जैनब के शाने को थामा, जनाब जैनब गश से बहाल हुई। एक मर्तबा एक जुमला माँ की कब्र पर कहा, अम्मा अम्मा तेरा करबला में भरा घर उजड़ गया, अब तुझे माँ कहने वाला हुसैन नहीं रहा, मगर अम्मा अब जैनब को भी कोई माँ नहीं कहता। ये कहकर जैनब, ये कहकर जैनब अपने घर की जानिब चली, सैयदा को अपना घर नजर आया, घर का दर नजर आया, उजड़े हुए घर में दाखिल हुई, सहने खाना पर बैठ गई, खाक को उठाकर सर पर डाला, ऐ अब्दुल्ला अरे साल गुजर गया, जैनब को किसी ने मां नहीं कहा, ओलो मोहम्मद के खाली उजड़े देखकर जैनब का कलेजा शक होता है, ऐ अब्दुल्ला सबे मातम बिछाइए, अब जैनब कुछ देर अपने बच्चों का माता। سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّامٌ قَلَبِيًا قَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ مَاتَمِ حُسَيْنِ